एक गांव में पप्पी नाम का एक छोटा सा डॉग रहता था। मेहनती था और अपनी माँ के साथ खुशी से रहता था। फिर एक दिन गांव में एक भयानक बीमारी फैल गई। पप्पी की माँ भी बीमार पड़ गई। इलाज के लिए पैसे चाहिए थे, लेकिन मदद किसी ने नहीं की। पप्पी को पता चला जंगल के उस पार एक जादुई जड़ी बूटी है। बिना देर किए वो निकल